अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर कुर्बानी के जानवर के मुकम्मल बाल जल गए हों या थोड़े बहुत जल गए हों तो ऐसे जानवर की कुर्बानी करना कैसा है। तो याद रखिएगा, अगर कुर्बानी के जानवर के मुकम्मल बाल या थोड़े बहुत जल गए हों और खाल के ऊपर कोई ज़ख़म पैदा ना हुआ हो तो ऐसे जानवर की कुर्बानी करना जायज़ है। इसमें कोई दिक्कत, कोई परेशानी वाली बात नहीं। आप ऐसे जानवर की कुर्बानी कर सकते हैं।